हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारा यूट्यूब चैनल में स्वागत है। तो गाइस, आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगी लाफिंग साउंड कहां से लें। फनी लाफिंग साउंड अपने कॉमेडी वीडियो में लगाने के लिए कहां से डाउनलोड करें, वो भी बिना किसी ऐप के। तो गाइस, मैं आपको बिना किसी ऐप का फनी लाफिंग वीडियो या MP3 डाउनलोड करना बताऊंगी। तो गाइस, चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, सिंपली आपको गूगल में आ जाना है। तो गाइस, गूगल ऐप हर किसी के मोबाइल में देखने को मिल जाता है। तो सिंपली आपको इसे क्लिक करना है। गूगल ऐप ओपन होने के बाद गाइस आपको सर्च करना है। तो गाइस, मैंने पहले से भी सर्च किया हुआ है, तो फिर से मैं टिकटॉक फनी लाफिंग साउंड सर्च करती हूँ। तो गाइस देखिए, यहाँ बहुत सारे ऑप्शन आ रहे हैं। टिकटॉक फनी लाफिंग साउंड MP3 डाउनलोड, टिकटॉक फनी म्यूजिक MP3 डाउनलोड। जो भी सर्च करना चाहते हैं गाइस आप सर्च कर सकते हैं। मैं फर्स्ट वाला ही सर्च करती हूँ। तो गाइस यहाँ देखिए बहुत सारे ऑप्शन आ गए। यहाँ से आप कोई भी डाउनलोड कर सकते हैं, बहुत ही आसान है। तो गाइस मैं आपको एक दिखाती हूँ। देखिए गाइस, यहाँ से आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। देखिए 3 डॉट का ऑप्शन आ रहा है साइड में, यहाँ से आप इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। मैं डाउनलोड करके दिखा देती हूँ। तो गाइस देखिए, ओपन का ऑप्शन आ रहा है, ये डाउनलोड हो चुका है। देखिए गाइस, तो गाइस आप भी ऐसे ही बहुत सारे साउंड डाउनलोड कर सकते हैं। गाइस देखिए, यहाँ बहुत सारा ऑप्शन है। नीचे के साइड देखिए गाइस, यहाँ भी बहुत सारे साउंड इफेक्ट हैं, आप इसे भी डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड स्टार्ट। देखिए गाइस, डाउनलोड हो चुका है। तो गाइस आप भी ऐसे ही बहुत सारे लाफिंग साउंड डाउनलोड कर सकते हैं। ये MP3 है। तो गाइस कॉमेडी वीडियो में लगाने के लिए यहाँ से आप फनी लाफिंग साउंड डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी फ्री में बिना किसी ऐप का। गाइस देखिए, यहाँ बहुत सारे हैं, बहुत सारा इफेक्ट है। देखिए यहाँ भी डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है गाइस, यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखिए गाइस, कितना ही आसान तरीके से डाउनलोड हो गया। तो गाइस आप भी ऐसे ही बिल्कुल आसान तरीके से साउंड डाउनलोड कर सकते हैं, MP3 डाउनलोड कर सकते हैं। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।